डीजे के सामने रह पाना डेंजर है। स्पीकर चेक। I'm Chitti, Reloaded, version 2.2. तीनों लोगों का राजा, 10 सिरों वाला महाज्ञानी, वीरों का वीर, असुरों का महाराजा, लंकाधिपति, मुझे रावण कहते हैं। मेरा नाम ही काफी है लोगों के पसीने छुड़ाने के लिए। DJ R K मुझे बड़ा मजा आता है जब कोई डरता है। पता चलता है उसे अपनी जिंदगी की परवाह है, और जिसे जिंदगी की परवाह होती है माँ कसम मारने का मजा उसी को आता है। DJ R K बड़ा कर Let the bass kick. जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे। बहुत है लंबा दंगल चलेगा रे तो यार है। शेर जिंदा रहने के लिए छोटे छोटे जानवरों को खाता है। फर्क सिर्फ इतना है कि इस कहानी में शेर मैं हूं। DJ M G जिस रेस से मुझे निकालने की बात कर रहे हैं बेवकूफ, वो नहीं जानते उस रेस का सिकंदर मैं हूं। ये रेस जिंदगी की रेस है, किसी की जिंदगी लेके ही खत्म होगी।
रावण को मारने के लिए समंदर पार करना पड़ता है और उसी रावण को मारने के लिए बड़ा जिगर भी होना चाहिए। लंकाधिपति मुझे रावण कहते हैं।